टूनी चिड़िया, एक अद्भुत सफलता की कहानी। गहरे जंगल के एक कोने में एक प्यारी सी चिड़िया रहती थी, जिसका नाम टूनी था। वह एक छोटी सी चिड़िया थी, लेकिन उसका सपना बहुत बड़ा था। वह जंगल में सभी प्राणियों के बीच मशहूर थी, क्योंकि उसकी साहसिकता, समर्पण और निरंतर प्रयासों से लोगों को प्रेरित करती थी। टूनी के पास जीने के लिए कोई खास घर नहीं था, लेकिन वह हमेशा जंगल के उस वृक्ष पर अपना आशियाना बनाती थी, जो कि उसका सपना पूरा करने का केंद्र था। टूनी चिड़िया का सपना था कि वह अपने घर को सजाने के लिए खास चीजों को इकट्ठा करेगी और उसे सजाएगी, ताकि वह अपनी आवाज से पूरे जंगल में अपनी महिमा का प्रचार कर सके। एक दिन टूनी चिड़िया को एक उच्च स्थान से शानदार ताजमहल दिखाई दिया। वह ताजमहल को देखकर बहुत ही प्रभावित हुई और सोचने लगी कि क्या वह भी कभी ऐसा ही घर बना सकती है। इस विचार के साथ उसने ताजमहल की तरह अपने घर को सजाने का फैसला किया। टूनी ने अपने साथी चिड़ियों को बुलाया और उन्हें अपने सपने का विवरण दिया। वे सभी उसके साथ खड़े होकर उसका समर्थन किया और उसे उसके सपने को पूरा करने में मदद करने का वादा किया। टूनी ने अपनी दृढ़ इच्छाशक्ति और समर्थन के साथ घर को सजाने का काम शुरू किया। उसने लगातार काम किया और अपने सपने की प्राप्ति के लिए प्रतिबद्ध रही। वह कठिनाइयों का सामना करने के बावजूद निरंतर प्रयास करती रही और अंत में उसका परिश्रम रंग लाया। उसने अपने घर को एक शानदार, सुंदर और आकर्षक आवाजी बना लिया, जो कि प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर था। जंगल के सभी प्राणियों ने टूनी के घर की सराहना की और उसे अपनी उच्चतम महिमा मानी। टूनी ने अपने सपने को पूरा किया और सबको दिखाया कि आपके सपने को पूरा करने के लिए सिर्फ समर्थन और मेहनत की जरूरत होती है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि किसी भी सपने को पूरा करने के लिए हमें अपने आत्मविश्वास में विश्वास करना चाहिए और हमेशा प्रतिबद्ध और मेहनती रहना चाहिए। टूनी ने अपनी इच्छाशक्ति और लगन से अपने सपने को साकार किया और इसे अनुभव किया कि कुछ भी संभव है, जब आप मेहनत और निष्ठा के साथ काम करते हैं। Like, comment, share and subscribe my channel for cartoon video.